मैं सामाजिक न्याय का बेटा हूँ, लोकतंत्र का बेटा हूँ। अच्छा। और वही प्लेटफॉर्म पर चलने का काम कर रहा हूँ जो प्लेटफॉर्म पर नरेंद्र मोदी चलते हैं। है चलिए बाहर करिए तो, क्या बोला तूने? चलिए बाहर करिए तो। मरना है क्या मरना, तेरे को डर नहीं लगता? मैं शाम में 5 बजे शाम में सुशील कुमार मोदी के साथ मैं भारतीय जनता पार्टी में विलय कर रहा हूँ। अच्छा, आज के बाद से जो है जो आप जो भारतीय जनता पार्टी के लिए अब करेंगे प्रचार? नेता और कुत्ता कब कहाँ बदल जाता कोई गारंटी नहीं। Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.